क्या आपने कभी सोचा है कि राइटलस स्नेक वो खड़खड़ाहट की आवाज कैसे निकालते हैं? कुछ लोग सोचते हैं कि उनकी पूंछ में छोटे मोती जैसे दाने होते हैं जो खड़खड़ाते हैं, लेकिन असल में ऐसा नहीं है। देखिए, राइटलस स्नेक की पूंछ में खोखले और आपस में जुड़े हुए हिस्से होते हैं जो उसी पदार्थ से बने होते हैं जिससे आपके नाखून बने हैं, लेकिन पूंछ के अंदर का हिस्सा पूरी तरह खाली होता है। जब उन्हें खतरा महसूस होता है तो वे अपनी पूंछ को तेजी से हिलाते हैं और ये खोखले हिस्से आपस में टकराते हैं, जिससे वह खड़खड़ाहट की आवाज पैदा होती है।